एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे, रोशनी और प्यार की कहानी बनाते हुए। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे, रोशनी और प्यार की कहानी बनाते हुए। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे, रोशनी और प्यार की कहानी बनाते हुए। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे, रोशनी और प्यार की कहानी बनाते हुए। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे, रोशनी और प्यार की कहानी बनाते हुए। एक चमकती रात में जंगल के किनारे पर एक छोटी सी फायरफ्लाई जिसका नाम लिटिल ग्लू था उड़ रही थी। उसकी रोशनी हर तरफ फैल रही थी। अचानक उसे एक छोटा सा किटन मिला जो खौफजदा और भटका हुआ था। किटन का नाम फिलफिल था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें उदासी से भरी थीं। ए छोटी बिल्ली के बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लिटिल ग्लू ने पूछा। मैं अपनी माँ से भटक गया हूँ, फिलफिल ने रोते हुए कहा। लिटिल ग्लू ने अपनी रोशनी से रास्ता रोशन किया और दोनों ने जंगल में माँ की तलाश शुरू की। रास्ते में एक बड़ा दरख्त आया जिसके नीचे एक शैतानी लोमड़ी छुपी थी, लेकिन लिटिल ग्लू ने अपनी चमक से लोमड़ी को डराया और वो भाग गई। आखिरकार एक झील के किनारे पर फिलफिल की माँ मिली। माँ ने फिलफिल को गले लगाया और लिटिल ग्लू को शुक्रिया कहा। तुम सच्चे दोस्त हो, माँ ने कहा। दोनों दोस्त हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहे।